पीछे का पंखा टूट गया है, कंपनी में ऑर्डर किया है, आने में 2 घंटा लगेगा, वेट करना पड़ेगा। ये क्या करता है तुम? घर का फैन हेलीकॉप्टर पे लगाता है तुम? अरे ये तुमको पता है कि घर का फैन है, हमको पता है कि ये घर का फैन है, हेलीकॉप्टर को थोड़ी पता है कि ये घर का फैन है। अरे बाबा, पता चल गया, हेलीकॉप्टर को पता चल गया। अरे बाबा